कौन कौन अपने बाएं हाथ से हर हर महादेव लिख सकता है? लिख के दिखाओ कमेंट में। शिव का वंदन किया करो, आज शिव का वंदन। मैं पूजा पाठ भी करता हूँ और करता हूँ जाप भी, और महाकाल को ही अपनी माँ मानता हूँ और अपना बाप भी। जय महाकाल। एक बात पूछूं, आप जिस भगवान को मानते हो उनका नाम लिखो।